ਉਹ ਭਾਜੀ ਸਾਡਾ ਇਹ ਬਰਗਰ ਤਿਆਰ ਜੇ ਕੁਰਕਰੇ ਪਨੀਰ ਬਰਗਰ ਇਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਬਰਗਰ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਬਾਈ ਨੇ ਘਰ ਆਪਣਾ ਜੋਮੈਟੋ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਇੱਥੇ ਕਾਰਟ ਲਾਈ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਵੀ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਟੇਸਟ ਵੀ ਕਰਿਓ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਦ ਵੀ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਫ ਸਫਾਈ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਹੈਗੀ ਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਭਰਾ ਹੈਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਭਰਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਪੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਭਾਜੀ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਵਧੀਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਰਟ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਜੀ ਅੱਜ 10ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈ 10ਵਾਂ ਦਿਨ 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲਾਈ ਸੀ ਮੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ 11 ਸਾਲ ਜੌਬ ਕੀਤੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਐਜ਼ ਅ ਸੀਨੀਅਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਜੀ ਇਨ ਟੈਲੀਕਾਮ ਡੋਮੇਨ ਜੀ ਤੇ ਉੱਥੇ 11 ਸਾਲ ਜੌਬ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਣੇ ਇੱਧਰ ਹੋਮ ਟਾਊਨ ਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਚੇਨਈ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਅੱਛਾ ਉੱਥੋਂ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਘਰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਘਰ ਦੇ ਇਕੱਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਜ਼ੋਮੈਟੋ ਦੇ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਜੀ ਆਨਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੀ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਵਾਦ ਟੇਸਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਵੀ ਥੋੜੇ ਲਾਗੇ ਸਾਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਗਵਾਂਢੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਟੇਸਟ ਠੀਕ ਆ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਰ ਆਰਡਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਇੰਨੇ ਆਨਲਾਈਨ ਆਰਡਰ ਘੱਟ ਆ ਰਹੇ ਜੀ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਾਰਟ ਲਾਓ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਾਰਟ ਲਾਈ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ 10 ਦਿਨ ਹੋਏ ਕਾਰਟ ਲਾਇਆ 10 ਦਿਨ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਪੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਭਾ ਨੇ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕਾਰਟ ਲਗਾਈ ਆ ਸਾਫ ਸਫਾਈ ਵੀ ਬੜੀ ਆ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਆ ਚੀਜ਼ ਵੇਖੀ ਦੀ ਆ ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀ ਆ ਤੇ ਭਾਜੀ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਕੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੁੰਦਾ ਭਾਜੀ ਕੋ ਭਾਜੀ ਆਪਣੇ ਕੋ ਕੀ ਕੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੁੰਦਾ ਅਜੀ ਪੀਜ਼ਾ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆ ਹਾਂਜੀ ਬਰਗਰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਟਿੱਕੀ ਜਿਹੜੀ ਤਿਆਰ ਕਰੀ ਦੀ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਟਿੱਕੀ ਨਹੀਂ ਆ ਅਸੀਂ ਆਪ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਟੇਸਟ ਕਰਾਓਗੇ ਅੱਜ ਇਹ ਜੋ ਕਹੋਗੇ ਉਹ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆਪਣਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜੋ ਹੋਗਾ ਤੁਸੀਂ ਲਗਾ ਕੇ ਅਜੀ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕੁਰਕਰੇ ਪਨੀਰ ਪੈਟੀ ਬਰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਪਨੀਰ ਦਾ ਐਡਾ ਵੇਖੋ ਸਲਾਈਸ ਹੈਗਾ ਵਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਟੇਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਦਾ ਇਹ ਪਨੀਰ ਦਾ ਪੀਸ ਵੀ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 100 ਗ੍ਰਾਮ ਦਾ ਹੈਗਾ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਚੇਨਈ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਆਉਣ ਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਸੋਚਿਆ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਾ ਹੀ ਆ ਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਾਫੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜੌਬ ਕੀਤੀ ਆ J&K ਮੋਹਾਲੀ ਗੁਰਗਾਓਂ ਤੇ ਲਾਸਟ ਹੁਣ ਨਾ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਹੁਣ ਘਰ ਦੇ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਹਾਂਜੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਮਜ਼ਾ ਆ ਨਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵੀ ਕੋਲ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਭਾ ਨੇ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਚਲ ਗਏ ਆ ਬਾਹਰ ਚਲ ਗਏ ਆ ਭਰਾ ਚੇਨਈ ਪਲੋ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਹੀ ਹੈ ਚੇਨਈ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਆਪਣਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਭਰਾ ਕੋ ਆ ਕੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਭਰਾ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਗਲੇ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਇੱਕ ਲਾਈਕ ਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਕੀ ਲਗਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਮੁੱਲ ਬਟਰ ਬਟਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਯੂਨੀਕ ਕਨਸੈਪਟ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਭਾਜੀ ਓਵਨ ਤੇ ਲਾ ਗਏ ਓਵਨ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਫਰੈਸ਼ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਉਹ ਰੀਅਲ ਟਾਈਮ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਕੱਟੀ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਯਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੇਕ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੇਕ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੇਖ ਲਓ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲਾਂ ਆਏਗੀ ਕੈਚਅਪ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਏਗੀ ਮਿੰਟ ਸੌਸ ਆ ਗਈ ਜੇ ਥੋੜਾ ਸਪਾਈਸੀ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸਪਾਈਸੀ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹਲਕੀ ਜੀ ਤੰਦੂਰੀ ਸੌਸ ਸਰ ਜੀ ਇਹ ਕਕੁੰਬਰ ਆ ਗਿਆ ਡਾ ਕੀਰਾ ਜੀ ਪਿਆਜ਼ ਆ ਗਏ ਬਸ ਦੋ ਸਲਾਈਸ ਆ ਗਏ ਟਮਾਟਰ ਦੇ ਜੀ ਇਹ ਫਰਾਈ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਰ ਜੀ ਲੋਕੀ ਦੇ ਆਲੂ ਪੈਟੀ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪਨੀਰ ਵਾਲਾ ਬਰਗਰ ਹੈਗਾ ਪਨੀਰ ਵਾਲਾ ਬਰਗਰ ਪਨੀਰ ਹੀ ਆਏਗਾ ਆਲੂ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਆਲੂ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਦੇ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਨਸੈਪਟ ਹੀ ਚੇਂਜ ਕਰਤਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਹਰ ਕਿਤੇ ਆਲੂ ਟਿੱਕੀ ਮਿਲਦੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਆਂਦਾ ਸੀ ਆਲੂ ਹੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਆਲੂ ਟਿੱਕੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਫਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦੀ ਉਹ ਓਵਨ 'ਚ ਬਣਾਈ ਦੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਓਵਨ 'ਚ ਹਾਂਜੀ ਓਵਨ 'ਚ ਬਣਾਈ ਦੀ ਇਹ ਪੂਰਾ ਬਰਗਰ ਪਨੀਰ ਵਾਲਾ ਬਰਗਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੋ ਜੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਨੀਰ ਦੀ ਪੈਟੀ ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਆ ਫਰਾਈ ਭਾਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਿਫਾਈਨਡ ਹੈ ਕਿ ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ ਇਹ ਮਸਟਰਡ ਆਇਲ ਹੈ ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਫਰਾਈ ਕਰ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਫਰਾਈ ਕਰੀ ਦੀ ਆ ਟਿੱਕੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਫਰਾਈ ਕਰੀ ਦੀ ਪਨੀਰ ਵਾਲੀ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਆਲੂ ਵਾਲੀ ਟਿੱਕੀ ਆ ਉਹ ਓਵਨ 'ਚ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਤੇਲ ਤੋਂ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰੋਕਲੀ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਆ ਟਮਾਟਰ ਵੀ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਆ ਇਹ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਕੀ ਹੈ ਭਾਜੀ ਇਹ ਭਾਜੀ ਚੈਰੀ ਟਮਾਟਰ ਹੈਗੇ ਆ ਚੈਰੀ ਟਮਾਟਰ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆਰਗੇਨਿਕ ਫਾਰਮ ਕਰਦਾ ਫਾਰਮਿੰਗ ਕਰਦਾ ਤੇ ਇਹ ਉਗਾਏ ਹੋਏ ਮੈਂ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵੇਖ ਲਓ ਭਾਜੀ ਦੀ ਵੇਖ ਲਓ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਭਾਜੀ ਨੇ ਲੋ ਜੀ ਇਹ ਹੱਡੀ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਪੀਰ ਪੈਟੀ ਦੇਖੋ ਸਾਈ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆਂ ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲਾਏਗਾ ਬਟਰ ਪੇਪਰ ਜੀ ਸਿਲਵਰ ਫੋਇਲ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਬਟਰ ਪੇਪਰ ਓਕੇ
एड्रेस है जी आउटसाइड गुरु रामदास हॉस्पिटल जी ओ बिल्कुल बाहर स्पाइसी व्हील के नाम तो एक कार्ट लगी है जी ओथे आके तुसीं खा सकदे जी। भाजी ने बर्गर तैयार करता है पूरा लोडेड है ये वेखो सब्जियां भी पाई हुई हैं पनीर का पीस चेक करो पूरा प्रोपर है ये असं करते हैं टेस्ट बर्गर का। बर्गर मैं बड़े खाधे है मगर जो पनीर पैटी वाला बर्गर है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है वीर जी नू एक बार आके सपोर्ट जरूर करो पनीर बर्गर हैगा भाजी को सिर्फ 50 रुपए का है जी तुम 5 जने आओगे ना तो 250 लगना जी तुम मैकडोनल ते जाओगे तो 250 च एक बंदा खाँदा इतने 5 जने खाओगे तो वह भी वधिया है तो पनीर पैटी भी हैवी हैगी है तो एक बार आके भरा सपोर्ट जरूर करो मिलेंगे थोड़ा अगली वीडियो जी थैंक यू सो मच। जे किसी वीर भरा ने भी इतों आ गए मद्रासी स्टाइल का डोसा खाना हो जिमें कि भाई साहब हुणी बहुत सिरा कराउंदे ने डोसा दी ते मैं खा के हुणे हटिया मैनू बहुत वधिया लगा ते मैं अपने सारे वीर भरावां नू इहो रेफरेंस करदा आ ते इन्हां नू सपोर्ट करो जरूर इत्थे आ के डोसा छको ते इन्हां दा एड्रेस हैगा जे राजा सांसी नवाडा हीरो मोटरसाइकिल दी एजेंसी दे सामने ते इन्हां दी शॉप दा नाम हैगा जे डिलीशियस मद्रासी डोसा। डोसा बहुत वधिया लगा बहुत सिरा कराई पई है ना ना पहले मैं कभी भी नहीं मैं इतने आया मैं मेरा यो पिंड सी ते मैं अज इधरों लंघन डिया सी ते मैं वेख्या मैं अज इन्हां तो टेस्ट करके देखते हैं उहदा यूट्यूब ते वेख्या ही डोसा बनाउंदे साउथ वाले इदां तवे ते बनाउंदे ते मैं अज टेस्ट करके देखते ते मैनूं बहुत वधिया इन्हां दा डोसा लगा मैं पहली बार खाधा है। भाजी मैं सुनिया सरदार जी ने स्पेशल हैदराबाद दा बंदा सद्या डोसा वेचण वास्ते। हां जी हां जी मैं अज ही शॉप इधरों मेरा ध्यान पिया मैं आया मैं चेक कर दें भला डोसा की शह हैगी मैं ऑनलाइन ही वेख्या है कि मतलब बनाते तवे अच्छा, पहली बार इतने आके डोसा खा के गया मैं इन्ना वधिया लगा मेरा जी करता इन्ना तो हुण मैं पक्का लवा ला। पंजाब के लोगों को यही है जिन्हां वीरां ने अजे तक नहीं ट्राई किया तो इतने आके एक बार जरूर ट्राई करके जायो पूरे अमृतसर च नहीं तुहानू किते इदां दा डोसा लभना। हैदराबाद से आया हूं सर। अच्छा सबसे अच्छा डोसा मैं बड़ा बड़ा रेस्टोरेंट से भी बहुत सस्ता डोसा मैं यहाँ दूंगा। अच्छा अमृतसर वाले जितने भी डोसा भेजेंगे उनको चैलेंज देते हो? चैलेंज दूंगा सर एकदम पूरा सस्ता दे रहा हूँ मेरे पास आएंगे कस्टमर मैं अच्छा क्वालिटी दे रहा हूँ। अमृतसर में बहुत अच्छे कारीगर है। बहुत अच्छे कारीगर हूँ मैं सर। सर रहने दीजिए मेरे से अच्छा कोई कारीगर नहीं है मैं भी बहुत टॉप का कारीगर हूँ सर। भाई साहब क्वालिटी जो दिखाओगे वही देनी पड़ेगी वही पक्का दूंगा सर। देख लो अमृतसर वाले हैं आ जाएंगे कोई बात नहीं सर आओ मैं खुल के खिलाऊंगा। मेरे को 20 साल से काम कर रहा हूँ हैदराबाद में 5 साल काम किया हूँ सर। अच्छा बड़े बड़े रेस्टोरेंट में काम किया आपने? नहीं बड़े वहाँ तो छोटा मोटा में किया हूँ लेकिन हर जगह बड़ा बड़ा रेस्टोरेंट में मतलब इधर में किया हूँ पलमल में किया हूँ लुधियाना में हरियाणा में भी काम किया हूँ। ये हो गया अनियन उत्पम प्याज जी सर। ये कौन कौन से डोसे लगा रहे हो बड़ा बड़ बनाई जा रहे हो? एक मसाला डोसा लगा रहा हूँ सर एक पनीर डोसा लगा रहा हूँ और एक ऑनियन उत्पम लगा रहा हूँ पनीर डोसा बटर पनीर मसाला डोसा लगा ये रहा। भाई साहब ये क्या रगड़ रहे हो? बटर लगा रहा हूँ। बटर लगा रहे हो? अमूल बटर ढेर सारा अमूल इतना ही देता हूँ सर इतना बटर खिला के देता हूँ इतना बटर। भाई साहब आ जाएंगे लोग बाद में मत बोलना कि बटर कम लगा के लोग हमें बोलेंगे। कोई बात नहीं सर मैं इसीलिए तो इतना देता हूँ ना सो बोल के मेरे पास कस्टमर आए। अभी हो गया सर मसाला। ये मसाले में क्या क्या डाला होता है? ये मसाले में टमाटर ऑनियन जी धनिया मिर्ची हाँ मतलब जो भी मसाले हैं पेस्ट वाले जी सारे मसाले इसमें पड़ा हुआ है। अब इसके ऊपर डालूंगा सर ऑनियन। ऑनियन डालेंगे जी ये हो गया मसाला डोसा जी। वाह जी वाह। अब इस ये पनीर आ गया जी सर। ये पनीर कौन सा होता है डेरी का होता है कि सोयाबीन का होता है? नहीं सर ये डेरी का है पनीर। ये मसाला डालो ये ऑनियन मसाला मतलब पनीर मसाला डोसा बटर पनीर मसाला डोसा हो गया सर। सर मेरे डोसे में ये खासियत है मैं अच्छा डोसा बनाता हूँ अच्छा कारीगर हूँ मैं बहुत टॉप का डोसा बनाता हूँ अपना अमृतसर कस्टमर के वास्ते। अमृतसर में बहुत अच्छे कारीगर हैं सर सभी को टक्कर दे सकते हो? टक्कर जरूर दूंगा सर। ये हो गया ऑनियन। ये ऑनियन उतना महंगा भी नहीं बहुत सस्ता खिला रहा हूँ सर। सस्ता खिला रहा है सर ये वीडियो के एंड में बताना क्योंकि लोग देखेंगे तो फिर आएंगे। कोई बात नहीं सर आने दो मैं तो सस्ता खिलाऊंगा तब तो आएगा। ये देख लो भर भर के पनीर डाला है। कोई बात नहीं वीडियो के चक्कर में तो नहीं डाला है? नहीं सर वीडियो के चक्कर में क्यों डालूंगा मेरे को कस्टमर को खुश करना है ना। कोई बात नहीं सर खा के देखिए आप खुद बोलिएगा हाँ सर बहुत अच्छा से डोसा बनाए आप। ये होगी आप तैयार निकालने वाला जी सर तैयार हो गया। वाह जी वाह जी। मेरे को तो पनीर डोसा तो बहुत अच्छा लग रहा है
मगर मेरे को लगता है आप रेट ज्यादा मांगोगे। नहीं सर, मैं बहुत सस्ता खिलाऊंगा, जितना सी क्वालिटी मिलेगी। ये मतलब फोल्ड कर दिए। वाह जी वाला डोसा है। हाँ जी, ये मसाला डोसा। ये मसाला डोसा जी सर। वाह जी वाह, ये उत्पम आ गया। उत्पम में अभी 2 मिनट लगेंगे सर। 2 मिनट लगेंगे। चटनी, ये कौन सी चटनी आ गई है? ये नारियल की चटनी है सर। ये हो गया लाल चटनी सर। ये लाल चटनी आ गया जी सर। ये लाल चटनी में क्या क्या डलता है? लाल चटनी में चने की दाल, उड़द दाल, टमाटर, प्याज, नमक, मिर्ची, पनीर बटर मसाला डोसा डाला। ये पनीर, पनीर बटर मसाला डोसा। ये पनीर मसाला डोसा इधर। ये मसाला डोसा उत्पम आ गया जी सर। ये 200 में आता है? 4 पीस करके देता हूँ सर। 4 पीस आता है। अब उसमें सांबर दे रहा हूँ सर। सांबर सर, सांबर इसमें क्या क्या डलता है? इसमें टमाटर, लौकी, लाल पेठा, गाजर, बीन्स सब डालता हूँ ना सर। अमृतसर में इसमें कोई नहीं डालता होगा जितना मैं डालता हूँ। डरम डिस्ट्रिक्ट बहुत सारा मैं सब्जी पाके डालता हूँ इसमें सांबर। अच्छा, पक्की? पक्की, एकदम पूरा स्वाद बनाता हूँ सर सांबर। सर सांबर खाओगे तो 3-4 बार मांगोगे आप सांबर। इतनी स्वाद है? बहुत स्वाद है, आप खा के देखो एक बार। अमृतसर वाले आ जाएंगे? जी सर आ जाएंगे। पक्का सांबर स्वाद पक्का मिलेगा ना? मिलेगा, पूरा स्वाद मिलेंगे। अमूल बटर वाला कोई नहीं इतने दाम में देंगे। मैं यहाँ पे 110 में ही दे रहा हूँ। 110 रुपए में? जी पक्की गल है। पक्की गल है। कोई आ जाएंगे बाद में रेट मत बढ़ा देना। रेट नहीं बढ़ाऊंगा सर, यही डोसा यही बना के खिलाऊंगा मैं, 110 ही में खिलाऊंगा। ये गुरु की नगरी है, लोग खाने पीने के बहुत शौकीन है। बहुत शौकीन है तो कोई बात नहीं, मैं यही से ही खिलाऊंगा सर। अभी जरूर इतने आ गए नवे अड्डे राजा सांसी हीरो दी एजेंसी दे लागे जे, ते इन्हां दा नाम हैगा जे मद्रासी डोसा डिलीशियस। ये सर हमारे मसाले हैं। ये हमारा जो एक है इंस्टेंट चना मसाला जी, ये है पराठा मसाला जो अमृतसर में तंदूरी कुलचे मिलते हैं। वाह जी वाह। ये हमारा आ गया दाल मखनी जो माँ मखनी बोलते हैं जी। ये हमारा आ गया शाही पनीर मसाला जी। ये नॉन वेज लवर्स के लिए तंदूरी फिश मसाला। तंदूरी फिश मसाला, मीट मसाला आ गया जी। मीट मसाला आ गया नॉन वेज में, और चिकन मसाला आ गया। चिकन मसाला आ गया। और सर ये गरम मसाला किसी में भी आप यूज कर सकते हैं। वाह जी वाह। और पाव भाजी हमारे पास सर 15-20 तरह के मसाले हैं। आप मेरे को कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको सारे की लिस्ट सेंड कर दूंगा और ऑल ओवर वर्ल्ड हम आपको कोरियर कर रहे हैं। तो ये इसे यूज करना हो तो कैसे यूज किया जाता है ये भी बताइए ना। बहुत सिंपल मेथड है सर, जैसे चने का है, चने को बॉइल करो जी, और मसाला डालो जी, चने रेडी, और कुछ नहीं ऐड करना, नमक भी नहीं ऐड करना सर। सारा मटेरियल आपने डाल के रखा हुआ है? डाला हुआ है। लोगों को कई बार कंफ्यूजन होता है ना कि हाँ भी मैंने ये डालना है वो डालना है, आपने सभी एक। बिल्कुल सर बिल्कुल, ये एक हमारा बहुत स्पेशल मसाला है न्यूट्री सोया मसाला। ये कोई किसी और कंपनी का नहीं है जी, ये भी इंस्टेंट मसाला है न्यूट्री सोया का, लोग इसे भी बहुत लाइक करते हैं। तो न्यूट्री बनानी हो तो क्या करना पड़ेगा? न्यूट्री को बॉईल कर लो तड़के में, सिर्फ ये मसाला डालो और कुछ नहीं डालना, नमक भी नहीं डालना, और न्यूट्री को बॉईल करके निचोड़ के इसमें डाल दो तड़के में। कई बार लोग बोलते हैं ना कि अभी हमें न्यूट्री बनानी है मगर अमृतसरी न्यूट्री नहीं बनती है। सर आप ये यूज करो, आप खुद बना के भूल जाओगे कि आपने बनाई है या बाजार से लेके आए। सर शिकल दोस्तों, आज हम आपको लेकर आए हैं धर्मपाल जी, जिनके जो छोले बहुत ही ज्यादा फेमस है। शशिकल भाजी। शशिकल भाजी, और क्या? बस वधिया भाजी। भाजी की जादू हैगा जेड़े तुहाडे छोलियां दा कि इन्नी दीवानगी हैगी आ? सर असीं काफी देर तो काम कर रहे हैं। देखो जादू कोई नहीं गा, सीक्रेट कोई नहीं गा, जेड़े साडे वड्डे है वो मेहनत कर गए है, और असीं भी कोशिश कर रहे हैं कि वही क्वालिटी वही टेस्ट वही सब कुछ बरकरार रखने की असीं मेहनत कर रहे हैं सर जी। और ए ने साडे चने जी, कई बार कह जाते कि अफीम वाले चने, क्योंकि इन्ना इश्क है तुहाडे चनियां दा। बस ये प्यार है जी लोगों का, असीं ते कोशिश कर रहे अपने वालों अच्छी क्वालिटी बनाइए, अच्छी क्वालिटी खवाइए, और बस बाकी लोगों का प्यार है जी। साढ़े डेली कस्टमर चने खाते ही खाते हैं जी। सर राज कुछ नहीं गा, जेडे ए जरा मसाला यूज करते हैं वो असी खुद बनाने, असी खुद मैनुफैक्चरिंग करते हैं जी। साडा DPS ना तो मसाला है, साढ़े दादा जी का नाम है धर्मपाल सेठी। हाँ जी, असी सर कुछ नहीं ऐसा करते, कोई सीक्रेट नहीं गा, असी सिर्फ चने बॉयल करते हैं जी, और मसाला बनाने और चने रेडी हो जाते हैं। असी और कुछ नहीं पाते, ना घ्यो, ना तेल, ना नमक, ना मिर्च, ना कुछ भी नहीं पाते, बिल्कुल ऑयल फ्री फैट फ्री चने तैयार हो जाते हैं सर। बिल्कुल फैट फ्री? बिल्कुल सर बिल्कुल। तो मैंने ये भी सुना है कि जो आप 10 रुपए के बंद छोले दे देते हैं, मगर आजकल के टाइम में 2024 चल रहा है, तो आज भी आपका रेट 10 रुपए है? बिल्कुल सर बिल्कुल, मैं आपको लगा के दिखाता हूँ सर। ये सर आता है हमारा, ये बन आता है हमारा जी, इसको हम करते हैं बीच में से कटिंग जी, ठीक है। इसमें हम करते हैं चने की फिलिंग, ठीक है जी।
और इसमें डालते अपनी इमली की स्पेशल चटनी जी, और इसमें थोड़ा सा अनियन जी। ये सर 10 रुपए का प्यार है, ये कोई बच्चा है बूढ़ा है आराम से खा सकता है सर, सिर्फ 10 रुपए में जी जी, 25 रुपए में 50 रुपए में पेट भर के खाना खा सकते हैं। ये गुरु की नगरी है, यहाँ पर पॉसिबल है भाजी? बिल्कुल सर, ये यहाँ पे पॉसिबल है। अमृतसर के बाहर चले जाओ तो 20-25 रुपए का सिर्फ पानी की बोतल ही मिलेगी। एड्रेस हमारा है नमक मंडी चौक से थोड़ा सा अगर आगे जाएंगे, ये रोड पड़ती है गोल्डन टेंपल वाली रोड जी, तो तेलिया वाली गली के बिल्कुल बाहर है जी। और सर मेरा मोबाइल नंबर है 8558981122 जी, और आपको कहीं भी ये हमारे DPS के EPS के मसाले अगर चाहिए हो अमृतसर में, इंडिया में, आउट ऑफ इंडिया, तो हम आपको कोरियर कर देंगे सर। कोरियर कर देंगे जी, कहीं भी हो इंडिया में, कहीं में सर, इंडिया में हो, इंडिया के बाहर भी हो, हम ऑल ओवर वर्ल्ड आपको कोरियर कर देंगे।